नमस्कार, मेरा नाम है दीपक शुक्ला और बायोलॉजी वर्ल्ड में आपका स्वागत है। कुछ हार्ट से रिलेटेड मैंने वीडियोस डाली हुई हैं, हार्ट की मॉर्फोलॉजी एनाटॉमी से रिलेटेड, हार्ट की प्रॉपर लोकेशन से रिलेटेड और इसके बाद जनरेशन जो कंडक्शन ऑफ इम्पल्स होती है हार्ट बीट की, मायोजेनिक हार्ट से रिलेटेड, ये कॉन्सेप्ट तक मैंने डाला हुआ है। आज हम एक नया वीडियो लेते हैं, नया आगे का पार्ट हम उठाते हैं इसमें से, जिसका नाम है कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल। चलिए हम कार्डियक साइकिल को देखते हैं। आपको पता है कार्डियोलॉजी क्या होता है? स्टडी ऑफ हार्ट इज नोन एज कार्डियोलॉजी एंड साइकिल एक साइक्लिक प्रोसेस है। तो कहीं ना कहीं हार्ट में चलने वाले एक साइक्लिक प्रोसेस को कार्डियक साइकिल कहते हैं। ये पहला पॉइंट होता है। दूसरा क्या है? हमको पता है हमारा हार्ट बीट करता है। क्लियर है ना? तो हार्ट की एक बीट, अगेन हार्ट बीट करता है, फिर अगेन हार्ट बीट करता है। तो जो 1 बाई 1 सिस्टम चलता रहता है हार्ट के बीट करने का, उसको हम कार्डियक साइकिल कहते हैं। ये पॉइंट यहां से आता है। अब देखिए, एक सिंगल जो हार्ट बीट होती है, इसमें 3 पॉइंट मेंशन होते हैं। सबसे पहला पॉइंट होता है जिसे हम बोलते हैं एट्रियल सिस्टोल। फर्स्ट पॉइंट इज एट्रियल सिस्टोल। सेकेंड, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। थर्ड, कंप्लीट डायस्टोल। 3 है हार्ट बीट में, 3 पॉइंट्स। फर्स्ट है एट्रियल सिस्टोल, सेकेंड वेंट्रिकुलर सिस्टोल और थर्ड कंप्लीट डायस्टोल। आपको नॉर्मल बेस पे पता है कि व्हाट इज सिस्टोल? कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट इज नोन एज सिस्टोल। व्हाट इज डायस्टोल? रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट इज नोन एज डायस्टोल। तो ये है डिफरेंस दोनों के बीच में, सिस्टोल और डायस्टोल के बीच में। समान स्तर पर आपको ये समझ में आ रहा होगा कि एट्रियल सिस्टोल में क्या होता है, दोनों एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। वेंट्रिकुलर सिस्टोल में वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। और कंप्लीट डायस्टोल में क्या होता है, जो पूरा का पूरा हार्ट है वो एक रिलैक्स्ड स्टेट में आ जाता है। अब देखिए, सबसे पहली चीज हम बता देते हैं कि जो एट्रियल सिस्टोल है वो 0.1 सेकेंड ड्यूरेशन का होता है, ओनली 0.1 सेकेंड ड्यूरेशन का। वेंट्रिकुलर सिस्टोल 0.3 सेकेंड ड्यूरेशन का होता है। और इसके बाद जो कंप्लीट डायस्टोल है वो 0.4 सेकेंड का होता है। तो इसमें क्या होता है, एक कंप्लीट हार्ट बीट या एक 1 कार्डियक साइकिल, एक जो कार्डियक साइकिल का कंप्लीट प्रोसेस होता है, इसको कंप्लीट होने में कितना टाइम लगता है? 0.8 सेकेंड। यानी कि 0.8 सेकेंड में एक कार्डियक साइकिल कंप्लीट होती है। इन सारे पॉइंट्स को अब हम डायग्राम की हेल्प से समझने की कोशिश करेंगे। चलिए हम एक सिंपल फिगर यहाँ बना लेते हैं नॉर्मल लेवल पे। तो ये एक हार्ट का फिगर है जिसमें नॉर्मल प्रेजेंटेशन दिए दे रहे हैं। देखिए, इसमें क्या है, ये दोनों क्या है, ये है लेफ्ट एट्रियम, ये है राइट एट्रियम, ये है लेफ्ट वेंट्रिकल, ये है राइट वेंट्रिकल। जब ये फर्स्ट स्टेप है एट्रियल सिस्टोल की, दोनों एट्रियम जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो इसको हम एट्रियल सिस्टोल बोलते हैं। आपको पता है कि एट्रियल सिस्टोल की इंपल्स कहां से आएगी? सुपीरियर वीना कावा की ओपनिंग पर जो ऐसे नोड प्रेजेंट है, इसकी इंफॉर्मेशन मैंने लास्ट वीडियो में पूरी की पूरी दी हुई है। तो हम मेनली अपने इस पॉइंट पर फोकस करते हैं। एट्रियम में कॉन्ट्रैक्शन होगा, दैट इज एट्रियल सिस्टोल। जब दोनों एट्रियम में कॉन्ट्रैक्शन होगा, जब इन दोनों एट्रियम में कॉन्ट्रैक्शन होगा, तो जो ब्लड यहाँ फिल्ड है वो ब्लड कहाँ आ जाएगा? वेंट्रिकल्स में आ जाएगा। फिर ये वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। तो उस प्रोसेस को हम आगे अगले फिगर में समझाएंगे। दोनों वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है ना? तो
तो इसको हम वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोलेंगे, और वेंट्रिकुलर सिस्टोल में 0.3 सेकेंड का टाइम लगता है। जो लास्ट स्टेप होती है उसमें पूरे हार्ट की, एट्रियम की और वेंट्रिकल की मसल्स फिर से रिलैक्स हो जाती हैं, और उसको हम कंप्लीट डायस्टोल बोलते हैं, जिसमें 0.4 सेकेंड का टाइम लगता है। तो 3 स्टेप्स हो गए, एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल और कंप्लीट डायस्टोल। बहुत ज़्यादा इस पर स्ट्रेस देने की ज़रूरत नहीं है। इस टॉपिक को हम एक चीज़ से और कनेक्ट करते हैं, कहीं ना कहीं हार्ट साउंड से रिलेट करते हैं। तो हार्ट साउंड्स को भी हम हल्का सा यहाँ डिफाइन करने की कोशिश करेंगे। उसके लिए हम फिगर को, कंप्लीट फिगर को देखते हैं, ताकि हम एक एक करके स्टेप्स को समझ पाएं कि एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल और कंप्लीट डायस्टोल के टाइम पर क्या चेंजेस होते हैं हार्ट में। चलिए हम सबसे जो कंप्लीट फिगर है हार्ट का, हम इस फिगर को ले लेते हैं। तो कई बार फिगर हम बना चुके हैं, आप इस फिगर को सही से देखें और समझ लें, ताकि आपको चीज़ें कंफर्म हो जाए कुछ। यह है सुपीरियर वीना कावा, यहाँ इंफीरियर वीना कावा, पल्मोनरी, राइट पल्मोनरी वेन्स, यहाँ आएंगी लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स, ये इधर ऑर्टा की ओपनिंग, ये इधर पल्मोनरी ट्रंक की ओपनिंग है। यहाँ पे जो वॉल्व हमने बनाया था, ये जो है आपका ये ट्राइकस्पिड वॉल्व है, और इस वॉल्व को हम बाइकस्पिड या फिर माइट्रल वॉल्व बोलते हैं। ये जो पल्मोनरी ट्रंक है ये लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी और इधर आती है ये राइट पल्मोनरी आर्टरी। तो ये हार्ट का एक प्रेजेंटेशन है, आपको बहुत अच्छे से पता है। अब देखिए, थोड़ा समझने की कोशिश करिए। जिस टाइम पर लास्ट डायस्टोल हुआ है, डायस्टोल, इस हार्ट का डायस्टोल हो चुका है, और इसमें डायस्टोल होने पर क्या होता है, जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो सुपीरियर वीना कावा, इंफीरियर वीना कावा और सुपीरियर वीना कावा से, क्लियर है ना, वो कहाँ आ गया, राइट एट्रियम में आ गया। इस राइट एट्रियम में है ब्लड, राइट एट्रियम से ब्लड इधर है। और एक चीज समझ लीजिए कि जो ब्लड लंग्स में प्यूरिफाई होने गया था, वो ब्लड कहाँ आ गया है, पल्मोनरी वेन्स के थ्रू। ये वेन्स भी पीछे से आकर के इसी में खुलती हैं। इन दो वेन्स की ओपनिंग और इनकी दो की ओपनिंग, लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स और राइट पल्मोनरी वेन्स की ओपनिंग यही होती है। यानी कि सारा का सारा बॉडी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ है, लेफ्ट एट्रियम में है। जब एट्रियल सिस्टोल होता है, एट्रियल सिस्टोल के टाइम पर एट्रियम कांटेक्ट करेंगे, दोनों के दोनों, ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व है और बाइकस्पिड वाल्व है, ये ओपन होंगे और ब्लड कहाँ आएगा, वेंट्रिकल में आएगा। क्लियर, समझ में आ रहा है। अब सेकेंड स्टेप में क्या होगा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा। इस वेंट्रिकुलर सिस्टोल में 0.3 सेकेंड का टाइम लगता है। जब वेंट्रिकल कांटेक्ट करेगा टुगेदर, साथ ही पूरा कांटेक्ट करेगा, तो इस जो राइट वेंट्रिकल का ब्लड है वो कहाँ जाएगा, पल्मोनरी ट्रंक से होता हुआ लंग्स में प्यूरिफिकेशन के लिए चला जाता है। पल्मोन्स मींस लंग्स होता है, इसलिए इसका नाम पल्मोनरी रखा गया। पल्मोनरी ट्रंक डिवाइड होकर के ये राइट, लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी और ये राइट पल्मोनरी आर्टरी। कंफर्म है। दूसरा इसके बाद क्या आता है, सेकेंड पॉइंट इसके बाद ये आता है, यहां से तो ब्लड चला गया लंग्स में प्योर होने के लिए, और यहां से ब्लड कहां जाएगा, इस ऑर्टा में गया डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए, वेंट्रिकुलर सिस्टोल पर। समझ में आया। तो एट्रियल सिस्टोल से ब्लड वेंट्रिकल में आया, वेंट्रिकुलर सिस्टोल पर राइट साइड का ब्लड प्योर होने के लिए चला गया, और जो लेफ्ट साइड का ब्लड है वो कहां गया, बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए ऑर्टा में चला गया। क्लियर है, ये समझ में आया। ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल 0.3 सेकंड का टाइम लेता है। लास्ट है कंप्लीट डायस्टोल, मतलब पूरा एट्रियम भी रिलैक्स और वेंट्रिकल भी रिलैक्स। अगेन क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड
यहाँ इकट्ठा हो जाएगा और ऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ इकट्ठा हो जाएगा। तो ये प्रोसेस होती है। अब इस प्रोसेस में क्या होता है, हार्ट में दो साउंड्स जनरेट होते हैं। तो एक और पॉइंट यहां पर बन जाता है, जिसे हम बोलते हैं हार्ट साउंड। दो हार्ट साउंड्स होते हैं। जो फर्स्ट हार्ट साउंड होता है जिसे हम लव बोलते हैं, और जो सेकेंड हार्ट साउंड होता है इसे हम डब बोलते हैं। तो दो हैं, एक तो है लव और दूसरा है डब। अब होता क्या है, ध्यान से समझिएगा। जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है, क्या होता है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल पर बाइकस्पिड बॉल, जिसे हम माइट्रल बॉल भी बोलते हैं, और एक ट्राइकस्पिड बॉल, जब वेंट्रिकल पंप करेगा तो ये दोनों वॉल्व्स बंद हो जाएंगे। राइट वेंट्रिकल का ब्लड कहाँ जाएगा, पल्मोनरी में, लंग्स में जाएगा, और जो लेफ्ट वेंट्रिकल का ब्लड जाएगा ऑर्टा के थ्रू, प्यूरी ऑर्टा के थ्रू बॉडी को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। समझ रहे हो ना? तो जब ब्लड इससे इसमें जाएगा और इससे इसमें जाएगा तो ये वॉल्व्स बंद रहेंगे। इन वॉल्व्स के बंद होने पर जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसी को हम लब बोलते हैं। क्लियर है? तो सबसे पहली चीज लब है। पहली चीज तो ये है, इट इज फर्स्ट हार्ट साउंड। इसके इस साउंड में, ये साउंड कब प्रोड्यूस होता है, क्या बंद होता है, बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व। तो जब कस्पिड वॉल्व्स बंद होते हैं, आप यहां पर लिख सकते हो कस्पिड वाल्व क्लोजर, या ऑन द क्लोजर ऑफ कस्पिड वॉल्व्स। तीसरी चीज क्या आती है, इसकी ड्यूरेशन 0.15 सेकेंड की होती है। इसकी पिच लो होती है। कैसी पिच होती है, लो पिच होती है। समझ में आया? तो ये तो हुआ लब साउंड का डिस्क्रिप्शन। अब आते हैं, यानी कि ये मेन पॉइंट हम यहां पे लिखना भूल गए। लब कब होता है, लब तब होता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम पर। कब होता है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल पे। अब क्या होगा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बाद पहली स्टेप ऑरिकुलर सिस्टोल, सेकेंड स्टेप वेंट्रिकुलर सिस्टोल, लास्ट स्टेप है कंप्लीट डायस्टोल। जब डायस्टोल होगा तो नॉर्मल लेवल पे क्या होता है कि एक्चुअल में हम एट्रियल सिस्टोल पर बताते हैं पूरा ब्लड नीचे आता है, लेकिन जब हार्ट रिलैक्स स्पीड में होता है तब भी ब्लड यहाँ आता है। ठीक है ना, यहाँ से यहाँ आता रहता है उस ड्यूरेशन में भी। तो जो वेंट्रिकल रिलैक्स होता है वेंट्रिकुलर डायस्टोल पर, वेंट्रिकल के डायस्टोल होने पर जो ब्लड होता है एक्चुअल में वो कंप्लीट डायस्टोल होता है। कंप्लीट डायस्टोल ब्लड नॉर्मली यहाँ आता है। जब नीचे आएगा ब्लड एट्रियल सिस्टोल में भी आता है, लेकिन उससे पहले ही आ रहा होता है। जैसे वेंट्रिकुलर सिस्टोल कंप्लीट हुआ, फिर जब कंप्लीट डायस्टोल हुआ, कंप्लीट डायस्टोल पूरा हार्ट रिलैक्स हुआ, तभी ब्लड नीचे आने लगता है। समझ रहे हो ना? तो उस फेज में क्या होता है, सेमी ल्यूनर वॉल्व्स बंद हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं बंद, सेमी ल्यूनर वॉल्व्स बंद हो जाते हैं। और इन सेमी ल्यूनर वॉल्व्स के बंद होने पर जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसे हम डब बोलते हैं। तो डब को क्या बोलते हैं, सबसे पहली चीज, इट इज सेकेंड हार्ट साउंड। पहली चीज इस सेकेंड हार्ट साउंड है। दूसरी चीज क्या है, किसके क्लोजर पे आता है, ये सेमी ल्यूनर वॉल्व। ये है ऑर्टिक सेमी ल्यूनर वॉल्व, ये है पल्मोनरी सेमी ल्यूनर वॉल्व। तो किसके क्लोजर पे आता है, ऑन द क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनर वॉल्व। ये सेमी ल्यूनर वॉल्व्स के क्लोजर पे आता है। समझ में है? तीसरी चीज क्या आती है, इसकी ड्यूरेशन 0.1 सेकेंड की होती है। और इस साउंड की पिच कैसी होती है, हाई पिच होती है।
लास्ट पॉइंट आप कह सकते हो ये कब होता है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल पर। कब होता है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल पर। तो ये समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से, क्लियर है ना। तो ये चीजें आती हैं, दो चीजें हैं मेन पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट ये होता है, सबसे ज्यादा जो पेपर में आने वाला है वो है लव। और लव कब होता है, कस्पिड वाल्व की क्लोजर पर। डव कब होता है, सेमिलुनर वॉल्व्स के क्लोजर पर। तो ये सिंपल सा है, बड़ा इजी सा है। तो नॉर्मल कॉन्सेप्ट आपका तैयार हो गया होगा मेरे हिसाब से। और अगर आपको पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। धन्यवाद।